आगे कैमरा लेके आ गया। आगे आप लोगों को दिखाता हूँ मैं कैसी आवाज आवे। अब आ गया ना यार भाई, आगे मत जा यार भाई। यार मेरे को ऐसा लग रहा है, मेरे को ऐसा लग रहा है कुछ आवाजें आ रही है, मतलब पाजी की कुछ है ना, आ रही है ना आप लोगों को भी ऐसा लग रहा है मेरे को। यार भाई आवाज सुनाई दे रही है भाई, आगे मत जा यार। आवाज आ रही है दुबई की आवाज सुनाई दे रही है यार, दुबई की बाजू की आवाज सुनाई दे रही है। सुन रहा है भाई कुछ ना कुछ। ओए वो आगे पीछे आ गया भाई कुछ सुनाई दिया रहा था, कुछ सुनाई दिया आपको? भाई पाजी पीछे आवाज आ रही है, कुछ चिल्लाता कर रही है मतलब जोर जोर से। किसी को कोई पकड़ रखा है ना, उस तरह की आवाज आ रही है यार भाई। उधर देखो, उधर देखो, उधर देखो, कैमरा जूम करके देखो वहाँ यार भाई, कुछ ना कुछ है वहाँ। ओए कैमरा जूम करके देखो वहाँ पे। कैमरा जूम करके देखता हूँ, वहाँ देखता हूँ यार भाई। कैमरे में क्लियरिटी नहीं दिखा रही है यार। कैमरा जूम करके देख वहाँ, जूम करके देख क्लियरिटी नहीं दिखा रही। कैमरा जूम करके देख वहाँ। हाँ देख लिया। दिख रहा है क्या? दिख रहा है क्या आपको? क्या आ रही है? आँख देख, उसकी आँख देखना, आके देखो। कैमरा देख तो कैमरा देख एक बार। अच्छा रख लो। आगे भाई कौन चिल्ला रहा है ऐसे? यार भाई चलो पीछे चलो अब आगे आगे नहीं जाना, आगे नहीं जाना। पीछे चलो आ दो पीछे आ दो, पीछे आ दो। मैं आ रहा क्या उसके पास? नहीं थे, मतलब कि इस जगह से देख के होगा आवाज कितनी भयंकर आ रही है। फिलहाल सामू आगू मतलब कि एकदम से भाग रहा है जो को, मतलब कि एकदम से करने को जा भी कौन सा खाने को जाना है। और आपा इस चीज ने रियल के मैं देखा भी था, रियल में आवाज भी सुने था वहाँ। तो अब कमेंट पे बता दी थे एक बार कि थाना आवाज सुनी है या कौन सुनी है, तो देख क्या हो कैमरा में या कौन दे क्या।